हेलो दोस्तों, वेलकम टू मिंट ऑटोमोटिव। आज मेरे पास टोयोटा की इटियोस कार आई हुई है जिसमें स्टार्टिंग ट्रबल आ रहा है। चलिए हम स्कैनर कनेक्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि फॉल्ट कोड क्या आ रहा है। तो देखिए, मैंने स्कैनर्स को कनेक्ट कर लिया है यहाँ पर और हम इसको स्कैन करेंगे यहाँ से। ये देखिए, इसमें मैंने रीड फॉल्ट कोड किया है। इसमें फॉल्ट आ रहा है P1228, P0091, P1228। सेम रिपीट हो रहा है, लेकिन इसमें फॉल्ट आ रहा है आपको DRE वॉल्व, जिसको हम फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर भी बताते हैं। और इसका लोकेशन देखिए, मैं बताता हूँ आपको। अभी जो फॉल्ट बता रहा है हमको, इसका बता रहा है DRE कुछ फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर एक होता है यहाँ पर। तो हम इसको चेक करेंगे। चेक करके मैं बताता हूँ, फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में फिर से बताता हूँ क्या प्रॉब्लम निकला गाड़ी में। हाँ, इसका फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर जिसमें हमको प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों, मैंने इसको चेक किया है। एक्चुअल हमको प्रॉब्लम आ रहा है इसमें फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर, जो ऐसा रेल पे बैठा हुआ रहता है। ये दिख रहा है आपको, ये रेल है, ये रेल पे ऐसा बैठा हुआ है। हमको प्रॉब्लम आ रहा है इसमें, जिससे आपको जो है गाड़ी में ट्रबल होता है, लंबा सेल्फ लेके स्टार्ट होती है, प्लस आपको जैकिंग आएगा थोड़ा बहुत रनिंग में। तो चलिए हम इसको चेंज करते हैं, फिर आपको मैं नए वीडियो में बताता हूँ। ओके, थैंक यू।